किसी भी फूड ब्रांड की फ्रेंचाइज लेने से पहले ये 3 स्टेप जो आपको फॉलो करना। नंबर 1, आप उनके अलग अलग आउटलेट्स पे जाके विजिट कीजिए और वहाँ फूड टेस्टिंग कीजिए। इससे आपको पता चल जाएगा कि वहाँ की फूड की क्वालिटी कंसिस्टेंट है या नहीं है। नंबर 2, आप उस ब्रांड को वीकेंड और वीकडेज पे विजिट कर सकते हैं एंड ऑब्जर्व कर सकते हैं कि वहाँ पर कितना फुटफॉल आ रहा है। इससे आपको क्लैरिटी हो जाएगी कि ब्रांड की नो हाउ कितनी है और उस ब्रांड की फूड एक्सेप्टेंस कितनी है। लास्ट बट नॉट लीस्ट, आप वहाँ के मैनेजर से भी पूछ सकते हैं कि आउटलेट की सेल वीकडेज और वीकेंड पे कितनी है। इससे आपको क्लैरिटी आ जाएगी कि वहाँ की एवरेज सेल कितनी आ रही है।